माय डियर मैडम जी, बोले तो दोपहर का डिनर में आपका वेलकम है। आज अपन आपको खिलाएंगा अपन का स्पेशल मलाई टिक्का। देखा, मेरा आइडिया फाड़ू निकला पुम्बे। वो लोग घूम गए ले। बहुत डेंजर थे भाई। ये किसका पेट गुड़गुड़ कर रहे हैं? लगता है आज सुअर खाने को मिलेगा, रसीला मोटू सा। मोटू? मेरे को मोटू किसने बोला बे? कटले टिम्बे। मैंने सुना मैंने, इसने मुझे मोटू बोला। क्या बात है? मरवाएगा। अपन लकड़ भग्गों से हमेशा भागता है, लेकिन आज इनको भगाएगा। आज जब बेटा बड़ा निकला पुम्बे। हाँ निकला। गुस्सा थू कर दिया कि नहीं? हाँ कर दिया भाई।